क्या बिल्ली सच में जादू या बुरी आत्मा को महसूस कर लेती है? बिल्ली की आंखें इंसान से कई गुना ज्यादा ताकतवर होती हैं। रात की अंधेरी में बिल्ली वो सब कुछ देख सकती है जो इंसानों की नजरों से ओझल रहता है। साइंस कहती है कि बिल्ली रोशनी की हल्की सी लहरों और आवाज की फ्रीक्वेंसी को इंसान से ज्यादा डिटेक्ट कर सकती है। इसका मतलब है कि बिल्ली उन चीजों को भी देख लेती है जो हमें नजर नहीं आती। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ साइंस है या सच में बिल्ली जादुई ताकतों को देख सकती है? दुनिया भर में हजारों लोगों ने ये बात शेयर की है कि जब भी उनके घरों पर जादुई असर हुआ तो उनकी बिल्ली सबसे पहले बदल गई। अगर आपकी बिल्ली अचानक किसी कोने को घूरने लगे, रात में जोर जोर से म्याऊं करने लगे या बिना वजह डर कर भागे, तो ये मुमकिन है कि वो किसी अनदेखी चीज को महसूस कर रही हो। बिल्ली सिर्फ एक पालतू जानवर नहीं बल्कि एक रक्षक है जो अपने मालिक को इन चीजों से बचाती है।